जी टेक्सला मवेशी मंडी में और आपको चेक करवाते हैं चंद एक बकरों का शौक। सबसे पहले आ गए जी ये माशाल्लाह मखा चीना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई, ठीक हो? क्या ना है तो सुना बालम खान। और बकरे अपने ने दो दाने ने त्रै ने दो दाने दो जी, दोनों चीने माशाल्लाह। नकोड़ फेस देखें माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है जी। ये देखें, अल्लाह पाक नजर बद से बचाए। तो वाइट आइज, बिल्कुल चिपटे सिंह, मुंह दोंदे चोगे, चेक कराओ दांत। दो दांत बकरा है जी माशाल्लाह। ये देखें बिल्कुल फ्रेश धोंदा हुआ है जी अभी, और अच्छी ग्रोथ की है बकरे ने। ये देखें सेहत वाइज भी अच्छा है, मोटा है। इससे पैसे कितने ने भाई? 1,10 डिमांड है। फाइनल कितने का बन सी? फाइनल 1 लाख का बनेगा। और उस बाद ये वाला, उसके बाद है जी एक सेम टू सेम, ये भी दो दांत। और माशाल्लाह झालर देखें बच्चे की, नकोड़ फेस देखें, वाइट आइज, मोटा सर, बिल्कुल चिपटे सींग है और सेहत वाइज अच्छा, लेंथ हाइट भी करेगा। ये देखें माशाल्लाह, ये खूबसूरत चीज़ है जी। और इससे कितने पैसे ने? इसका 1 लाख। फाइनल कितने का बनसी है? फाइनल 90,000 का। और अगर कोई जोड़ा लेवे, अगर आप ये भी साथ लें, जोड़ा लें, तो जोड़े की डिमांड चेक करते हैं। जोड़ा अगर के नहीं कोई तो कितनी रियायत है, कितने का बनसी? 90 का ये लगा लें, 1,90। और फाइनल कितने बन जा सुन? 180 के फाइनल बनेंगे जी। और इसके बाद ये टेडी है जी, ये सुबह काटू माल में भी आई है। इससे कितने पैसे ने? 80,000। फाइनल कितने की बनसी? 70 की। गबने कितने टाइम दी? एक माह लगाएगी। अभी हवाने की तैयारी नहीं की है, लेकिन सेहत वाइज देखें मोटी, 4 महीने की गबन। 70। और ये बकरे ने पठा दोनों पट्ठे हैं जी, फीमेल। और कितनी कितनी उम्र आंदिया ने? दोनों की डिमांड है 32। कितनी उम्र आंदिया सुन? ये 5 महीने की पठ हैं, वाइट आइज और लाल चीने कलर में। 32 डिमांड। और फाइनल कितने बने सर? 29 फाइनल 29 की बनेगी। फ़ोन नंबर अपना बोलिए पहचान। 0310 55 16 479। और ये खाली बकरी, ये गबन है, ये खाली है। इससे कितने ने? इसका मांगता है 1,10 है। 1,10 डिमांड कर रहे हैं जी। खाली बकरी है, मौके पे क्रॉस अगर आप करवाएं तो अच्छी ब्रीड देगी, ब्रीड के लिए अच्छी है। 1,10। फाइनल कितने की बन जाती कोई लेवे? 95 का। फाइनल 95 की। फ़ोन नंबर आपके पास आ गए, 95,000 की बनेगी फाइनल। इसके बाद आगे देखते हैं। उसके बाद आया जी माशाल्लाह, लाजमी कहनी है आपने, नूरदाद भाई के पास एक नगीना। ये 2 बकरे, ये आपको पहले भी एक इनकी वीडियो शेयर की है, ठीक है। ये चेक करें, नकोड़ फेस देखें, लेंथ हाइट, ठीक है। और माशाल्लाह ब्रीडर, एक चोगा एक छिगा, ये चोगा है मेरे हिसाब से, ठीक है। और एक चीज़ आई है जी माशाल्लाह, बच्चा। ये कितनी उम्र होगी? बच्चा तकरीबन 8-10 महीने, हाँ 6-7 महीने का है जी वो में। और वैसे अगर देखें तो ओवरऑल माशाल्लाह इसका वेट तो बहुत ज़्यादा होगा। ये देखें सेहत वाई, ये देखें हाथ से भी डबल हाथ के बराबर है जी। और बहुत माशाल्लाह खूबसूरत और बड़ी चीज़ है। और माशाल्लाह इसकी डिमांड कितनी है भाई? 220 डिमांड। प्रिंट आउट देखें माशाल्लाह। और ये देखें जी, ये चीज़ है माशाल्लाह, पिंक नोज़ में जी। लाट चेक करें। और 220 डिमांड। अभी ये 7 महीने का बच्चा है, कच्चा खीरा है, ठीक है, लेकिन वेट इसने गेन किया है माशाल्लाह बहुत ज़्यादा। 220। फाइनल कितने का बनसी? 2 लाख का फाइनल बनेगा जी, 2 लाख का। ब्रीडिंग के लिए भी अच्छा है, और आप शौक़ करें तो शौक़ के लिए भी माशाल्लाह खूबसूरत चीज़। उसके बाद ये बकरे ने कितने ने? 3.5 ये भी 3.5 और ये भी 3.5, ये वही डिमांड है। उसके बाद एक और माशाल्लाह नागरा डब्बा है इनके पास,
वाइट आइज झालर झालर चिपटे सींग, कानों की लेंथ देखें अच्छी, सेहत वाइज मोटा, दोंदे खीरवे खीरा बच्चा है जी, अभी तकरीबन होगा 11 महीने का। ठीक है, डिमांड एक 30। नूरदाद भाई के लग दियो, नूरदाद भाई के लग चाचू, नूरदाद भाई का भतीजा है जी, 1 30 मांगा है। सेहत वाइज देखें मोटा बकरा, एक्टिव ब्रीडर। ठीक है, 26 की कुर्बानी के लिए बेहतरीन। फाइनल कितने का होगा? आखिरी 1 10 का। ये माशाल्लाह खूबसूरत चीज़, और बनेगी 1 10 की आखिरी। ये देखें जी 1 10 का बनेगा जी फाइनल, 1 30 मांगा है। उसके बाद हैं जी 2 4 6 8 दाने और भी हैं माशाल्लाह। मिक्स ब्रीड में आते हैं, कोई मक्खा चीना है, कोई लाल चीना, कोई काले चीने कलर में, कोई लाल। डिटेल लेते हैं, लेकिन नूरदाद भाई हैं मसरूफ़। तो आ गए जी नूरदाद भाई, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब, ठीक हो? खैरियत है? आज ये नगीना कितों ले आए हो जी? अच्छा, पिंडी से लिया है जी, पिंडी से परचेज़ किया। और माशाल्लाह आपने, मैं फिर कह रहा हूँ, आपने माशाल्लाह लाजमी कहना है कि नगीना है। अभी कच्चा खीरा 7 महीने ना हो, 7 महीने पूरा नहीं हुआ, 7 महीने भी अभी पूरा नहीं हुआ है जी। ये देखें, अलावा ये बड़े ओ 3.5 3.5। ठीक है, और ये जड़े छोटे ने दाने कितने? 2 4 6 8 दाने, 5 ने, 3 सेल हो गए ने। ये 5 दाने जी खीरे बच्चे, 2026 की कुर्बानी के लिए बेहतरीन। 6 7 7 महीने दे हैं ने, 6 से 7 महीने के हैं। सेहत वाइज अच्छे बने हुए हैं, आगे मेहनत करें तो अच्छी चीज़ें तैयार होंगी। इन्हें 5 दे के डिमांड ने नूरदाद भाई? 55 फाइनल 48 डिमांड है जी। 55 फी नाग, 1 2 3 4 और वो 5। ठीक है, और वो 2 दाने 3 दाने। ये मक्खा चीना देखें माशाल्लाह, राउंड फेस। उसके बाद एक और है जी, मक्खे चीने में ही आता है, सर से पैदाइशी मोना, और एक ये जी सफ़ेद चीना। ये तीनों है 2 दांत। ये खीरे बच्चे हैं और ये 2 दांत है। ये दोनों की कितनी है डिमांड? ये 85 ना देसा ने, सफ़ेद वाला। हां, दूसरा 70 ना देसा ने, दूसरा 55 ना देसा, और लास्ट वन जो है वो 55 का। फाइनल के बनसी 55 वाले दा, 52 ना पाड़ो, वो 52 दा, और ये 70 वाला, ये 65, और ये सफ़ेद 75 का बनेगा जी। ये सफ़ेद। नूरदाद भाई नंबर शेयर करियो। 0311 50 40 308, ये फ़ोन नंबर है जी। इसके बाद आगे देखते हैं। इसके बाद है जी माशाल्लाह 2 और 3 खूबसूरत चीज़ें, 55 हज़ार 3 मातियाँ। चलें, फ़ीमेल हैं जी, अगर आपको चाहिए तो ब्रीडिंग के लिए अच्छी चीज़ें बिल्कुल तैयार। दोंदियाँ हो गया ने, अभी 2 दान नहीं हुए हैं जी, 8 9 महीने की हैं। और 55 फाइनल कितने दियाँ बनसन? फाइनल 45 की बनेंगी जी। सेहत वाइज देखें मोटी हैं और अच्छा कद काट अच्छा किया है। अभी ये 2 दान नहीं हुई हैं, और भी कद करेंगी। फ़ोन नंबर दो भाई। 0343 81 11 769, ये फ़ोन नंबर है। और चीज़ें माशाल्लाह तीनों खूबसूरत हैं। इसके बाद और भी माल काफ़ी आया हुआ है जी। ठीक है, एक की डिटेल तो शेयर नहीं हो सकती। आगे हैं कुछ और चीज़ें हैं इस भाई के पास। इन्होंने कितने पैसे हैं भाई? 65,000 का 55, 46, इसका 46, इसका 55, इसका 65। तीनों नार ने, तीनों नार हैं जी, तीनों बकरे। और इससे फाइनल कितने हो सुन? 52,000 होगा जी फाइनल। देसी दोगला इससे कितने हो सुन फाइनल? 45,000 होगा जी फाइनल। ठीक है, और इससे कितने हो सुन? 32,000 होगा जी फाइनल। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें, सेहत वाइज अच्छी। फ़ोन नंबर दो। 0347 259 4840 42, ये फ़ोन नंबर। और तीनों नर माशाल्लाह
उसके बाद आगे जी माल अमजद भाई का पट्ठे वगैरह और बकरे छोटे इनके पास होते हैं और वो आप ख़ुद पाल के शौक भी कर सकते हैं। तो डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम अमजद भाई, क्या हाल है, ठीक हो? अच्छा, आज कितने ने नर कितनियाँ ने मादियाँ? 3 नर और 4 मादी। ये नर मादी है? ये वाली मादी है जी एक, दूसरे नंबर पे जी ये लाल डब्बी, तीसरे पे जी वाइट, चौथे पे जी नागरी। ठीक है, ये 4 हैं जी मादी। इससे कितने पैसे ने? 32 और 32, ये हो गई 36। फाइनल रेट ने प्यार मोहब्बत हो जाएगा। और ये नर एक है जी ये चीना। एक कितनी उम्र होती है इसकी? 5 महीने। इससे कितने पैसे दसे ने? 40। और इस लाल दा इसका भी 40, इसका है जी 35। और ये सदके वास्ते वे सदके वगैरह के लिए है जी। ठीक है, और ये रेट हैं जी इनके पास, प्यार मोहब्बत हो जाएगी। फ़ोन नंबर बोलियो। 14 50 37 265। ये माल है जी इनके पास। इसके बाद आगे इसके बाद आ गए फिर उसी बकरे की तरफ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अल्लाह ने के